बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रियाज बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से मेरे दोस्त। तो आज दिखा रहा हूँ आपको एक दर्जन ये बकरे कुर्बानी वाले। तो ये मुंह से जो हैं पक्के खीरे हैं। तो इनकी एज भी आपको बताता हूँ कितना इनकी एज है, और इनके रेट भी आपको बताता हूँ। और रेट भी आपके साथ एक रेट मैं शेयर करूँगा, जिससे दूसरी बात नहीं करूँगा, सिर्फ़ एक रेट होगा। मुकम्मल आपको इनकी हिस्ट्री बताता हूँ, इनके दांत भी दिखाता हूँ। और ये बकरे, इसमें कुछ वाइट बकरे हैं, तकरीबन कुछ 4 से 5 बकरे वाइट हैं, बाकी डब्बे में हैं, अबलग में। और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे और ख़ूबसूरत बकरे हैं। 11 बकरे हैं टोटल। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खान में मशहूर तरीन फार्म है। तो जिस मेरे दोस्त को बकरे और बकरियां, तमाम जानवर कुर्बानी के लिए भी और फार्मिंग के लिए भी जो भी जानवर चाहिए, तो आप बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान आ सकते हैं, और गूगल मैप्स पे भी सर्च कर सकते हैं हमारे फार्म की लोकेशन। और इसके अलावा अगर आपको किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए बकरे और बकरियों के लिए, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। आपको पूरी आगाही दी जाएगी इंशाअल्लाह। आपके साथ जो भी आप मशवरा लेंगे, आपको मशवरा भी दिया जाएगा। और इसके अलावा मेरे दोस्त, वीडियो जो हम बनाते हैं ऊपर यानी कि कैमरा उठा के बनाते हैं। कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई आप बकरे जो है ना छोटे दिखाते हो। नहीं भाई, लोग देखो इस तरह बनाते हैं वीडियो, तो देखो कितना बकरा बड़ा लग रहा है। ये देखें, इस तरह हम नहीं बनाते। सिर्फ वीडियो जो सही होती है, वो जो कैमरे से सही बनती है वीडियो, वही बनाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो बकरे हमारे लोग देखते हैं, देखने के बाद और जब ख़रीदते हैं हमसे, तो कहते हैं कि रियाज भाई वाकई जो बकरे आपने भेजे हैं माशाल्लाह खूबसूरत और बड़े थे। और अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो लोकेशन मैंने आपको बताई है, बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान, बाईपास चौक जमपुर रोड, ये मेरी लोकेशन है। और अगर आप कार्गो के लिए आर्डर करते हैं तो कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है मेरी। आप कार्गो के लिए भी आर्डर कर सकते हैं। बकरे हर तरह के आपको मिलेंगे यहाँ से, और बकरियाँ भी तमाम नस्ल की यहाँ से मिलेंगी। मक्खी चीनी, अबलग, बीतल, राजनपुरी और टेडी, हर नस्ल की आपको बकरी बिस्मिल्लाह गोट फार्म से मिलेगी। आपको मैं एक एक करके भी दिखाता हूँ बकरे, और चला फिरा के भी दिखाता हूँ, और इनकी खुराक के बारे में बताता हूँ आपने इनको कौन सी खुराक देनी है, ताकि ये कुर्बानी पे डबल बन जाए, ताकि आपको अच्छा और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनासिब यानी कि नफ़ा भी बचेगा। और ये आपको दिखाता हूँ मेरे भाई, ये मैं आपको इसलिए चला फिर आगे दिखा रहा हूँ, लेकिन दूर खड़ के भी इसलिए दिखा रहा हूँ। ये हैं टोटल 11 बकरे। रेट जो होगा फ़िक्स होगा, आप लें या ना लें, रेट मेरा एक होगा, कमी बेशी वाला नहीं होगा, फ़िक्स रेट। और एक बात होगी, यानी कि कोई ऐसा रेट मैं आपके साथ शेयर नहीं करूंगा कि दो दो रेट मैं आपको बताऊं, तो उसके बाद जो है ना फिर आप बात मुझसे करें कि नहीं रियाज भाई आप कम कर लें रेट। इस तरह नहीं होगा, रेट फाइनल होगा। अच्छा मेरे भाई देखें, आपको पता चलेगा कि इस तरह लोग वीडियो बनाते हैं, बड़े बकरे नज़र आते हैं तो लोग कहते हैं कि वाकई ही इसके बड़े बकरे हैं। जब आप ख़रीदते हैं तो फिर आपने मैसेज किया होता है कि ये फ़लाँ बंदे ने मेरे साथ धोखा किया है। वो यही वजह होती है बैठ के, यानी कि देखें जिस तरह मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ, इस तरह लोग वीडियो बनाते हैं, बड़े बकरे नज़र आते हैं और कहते हैं यार ये वाकई बड़े हैं। जब आपके पास पहुँचते हैं तो बकरे तो वही छोटे होते हैं, लेकिन लोग कहते हैं यार इसने हमारे साथ दिखाया और है और दिया और है। यही वजह होती है भाईजान, वीडियो होती है इस तरह की। हम बिल्कुल फाइनल अच्छी सही वीडियो बना के आपको दिखाते हैं, और आपको भी पता चल जाता है, आपके इल्म में इजाफ़ा हो जाता है। और मैं आपको ये बकरे अल्हम्दुलिल्लाह एक एक करके दिखाता हूँ, दांत दिखाता हूँ। पहले आम साथ दांत दिखावा ही नहीं थे। ये यहाँ से शुरू करते हैं, यहाँ से ये नंबर 1 पे आ रहा है। देखें ये पक्का खीरा बकरा है। अभी जो है ना तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा 1 माह तक ये 2 दांत हो जाएगा। पक्के खीरे वंटवाल है, ये कुर्बानी के लिए हैं, इसी कुर्बानी के लिए ये देखें, ये देखें पक्के खीरे बकरे हैं, 2 दांत बिल्कुल। देखें इनके दांत भी आप देख सकते हैं, दांत हिला रहे हैं माशाल्लाह। ये देखें आप, ये क्योंकि ये देखें ये दांत ये हिला रहे हैं। ये नंबर 3 वाला, और ये आ गया नंबर 4 वाला। ये देखें ये तोड़ रहा है नंबर 4, और ये आ गया नंबर 5 वाला। ठीक है, ये 2 दांत हो रहा है। और ये आ रहा है नंबर 6 वाला, ये देख सकते हैं आप। और ये आ गया नंबर 7 पे। टोटल 1 पक्के खीरे हैं। और ये नंबर 8 वाला माशाल्लाह, ये देखें ये भी तो तोड़ रहा है दांत। और ये आ गया नंबर 9 पे माशाल्लाह, ये नंबर 9 पे आ गया। और ये आ गया नंबर 10 पे माशाल्लाह, ये नंबर 10 वाला है। और ये आ गया नंबर 11 पे। ये 11 बकरे हैं मेरे भाई,
ان کی جو ایج ہے نا وہ ہے 13 مہینے. چھوڑ دے یار. نمبر ان کی ایج جو ہے نا وہ 13 مہینے بھی ہے اور کچھ کی ایج سال بھی ہے. بس سال 12 مہینے اور ایک بکرا ہے جو 11 مہینے کا کھڑا ہے. باقی سال والے بکرے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے 14 مہینے میں بکرا 2 دانت ہو جاتا ہے ٹوٹل. یعنی کہ ان کی ایج جو بنے گی میرے بھائی وہ 2.5 ماہ تک 2 ماہ تک کنفرملی یہ سارے 2 دانت ہو جائیں گے. اور آپ کو میں دکھاتا ہوں ایک ایک کر کے. یہ پوری ماشاءاللہ زبردست لاٹ ہے آپ کے لیے. ریٹ بھی مناسب اور چیز بھی زبردست. یہ دیکھیں خوبصورت بکروں کی لاٹ صرف ہمارے پاس موجود ہے. آپ ہمارے رابطہ نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہوتا ہے. ان نمبروں پہ آپ کال اور واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اور یہی بکرے الحمدللہ قربانی پہ کم سے کم 50 کے 45 اور 50 تک یہ سیل ہوں گے. اور جو میں آپ کو ریٹ دوں گا وہ بہت کم اور مناسب اور ایک ریٹ دوں گا. اس کے علاوہ دوسری باتیں نہیں ہوں گی. جس بھائی کو بھی چاہیے تو آپ کال اور واٹس ایپ کر سکتے ہیں. رابطہ نمبر میرے اسکرین کے اوپر موجود ہیں. ٹھیک ہے میرے بھائی. میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. چھوڑ یار ایک ایک کر کے چھوڑنا ہے دکھے نا. ایک ایک کر کے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں. چلا پھر آ کے بھی دکھاتے ہیں آپ کو. دانت بھی دکھا دیا. ٹھیک ہے دانت دکھیے گا ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے. یہاں سے ایک نمبر 1 ابلگ میں آ رہا ہے اور یہ وائٹ ہے. یہ نمبر 2 پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے یہ نمبر 2 اور یہ آ رہا ہے نمبر 3. ساتھ کھڑا کے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. پھر یہ نمبر 3 پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. یہ آ گیا نمبر 3 اور یہ آ گیا ڈبے والا براؤن میں. یہ ہے بھی خسی اور یہ 4 ہے. یہ نمبر 4 پہ آ گیا اور یہ آ گیا نمبر 5 پہ. یہ بھی ڈبے والا ماشاءاللہ. یہ نمبر 5 یہ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ آ گیا نمبر 6 پہ ماشاءاللہ. یہ نمبر 6 والا اور یہ آ گیا نمبر 7 پہ ماشاءاللہ. یہ خسی ہے. یہ نمبر 7 پہ 7 اور یہ آ گیا نمبر 8 پہ ماشاءاللہ. وائٹ بکرا یہ نمبر 8 پہ آ رہا ہے. چھوڑ یار صحیح ہے. یہ نمبر 8 پہ ماشاءاللہ. یہ نمبر 8 والا بکرا اور یہ آ گیا نمبر 9 پہ ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بھائی. یہ نمبر 9 والا. ٹھیک ہے پتہ چلا گیا. یہ نمبر 10 پہ آ رہا ہے. یہ نمبر 10 والا. یہ 9 والا تھا اور یہ نمبر 11 پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ببر شیر وغیرہ نمبر 11. اور ریٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں میرے بھائی. یہ تھوڑا اکٹھے کرو ہے. یہ دیکھ لیں ان کے جو ریٹ ہے میں آپ کو فائنل بتا دیتا ہوں. ان کا فکس ریٹ ہوگا 26,000 روپے یعنی 26,000 ان کا ریٹ ہوگا. جس میرے دوست کو چاہیے آپ کو 26,000 کے پٹھے کے حساب سے مل جائیں گے. ریٹ ایک اور فکس ہوگا. تو رابطہ نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہیں. ان نمبروں پہ کال اور واٹس ایپ کر سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے میرے بھائی. یہ میں نے آپ کو دکھا دیے. بڑے خوبصورت بکرے ہیں ماشاءاللہ. 11 بکرے یعنی کہ 26,000 کے حساب سے آپ کو مل جائیں گے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے بہت مہربانی. جزاک اللہ.